तो हे गाइज, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम लोग Realme एंड Oppo के स्टॉक डायलर यूज़ करने के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता है Realme और Oppo के अंदर यहाँ पे जब आप लोग कॉलिंग के लिए डायलर ओपन करते हैं तो देन यहाँ पे आप लोगों को मिलता है गूगल का डायलर, ठीक है ना। इस डायलर पे आप लोगों को यहाँ पे कोई भी कॉलिंग अनाउंसमेंट एनी टाइम होता है, किसी का भी कॉल आप रिकॉर्ड करते हैं तो यहाँ पे फाइनली आपको रिकॉर्ड करते समय अनाउंसमेंट यानी गूगल की मोहतरमा बोली देती है, यानी बताई देती है कि सावधान रहें, आपकी कॉल रिकॉर्ड करने जा रही है। तो आज ओप्पो और रियलमी के अंदर हम बात करेंगे कि ये कॉलिंग अनाउंसमेंट ऑफ करने के बारे में, साथ ही आप लोगों को यहाँ पे कौन सा डायलर यूज़ करना है जो ऑफिशियल है। आप लोगों को काफ़ी सारे इसके बारे में वीडियो भी मिल चुके होंगे, अदरवाइज़ नहीं मिली है तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कवर ऑफ करने वाला हूं कि कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं और कहां से इंस्टॉल होगा और क्या आपको एपीके इंस्टॉल करना है या अदर आप लोगों को यहां पे इसके ऑफिशियल डायलर मिलेगी। ये सारी चीज़ें आप लोगों को बताने वाला हूँ और विदाउट अनाउंसमेंट कॉल रिकॉर्डिंग करना भी बताने वाला हूँ। सो गाइज बताना चाहूँगा गाइज, आप लोग अगर Xiaomi या OnePlus के फ़ोन यूज़ करते हैं तो उसके ऊपर मैंने OnePlus का स्टॉक डायलर हो गया मैंने प्रोवाइड किया है चैनल के अंदर, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, एंड स्क्रीन में और आई बटन पे भी आपको शो हो जाएगा। सो गाइस चलिए बात करते हैं। एक्चुअल में आपको बताऊँ ना, ओप्पो का जो कलर ओएस है यानी रियलमी और ओप्पो का जो कलर ओएस है उसने एक डायलर प्रोवाइड किया है गूगल के प्ले स्टोर पे, ठीक है ना। तो आप प्ले ओपन कीजिए, प्ले स्टोर ओपन कीजिए। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को सर्च बार में टाइप करना है ओ डायलर, ठीक है ना। आप ओ डायलर टाइप करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों का ओ डायलर मिल जाता है यानी कलर ओएस का, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे आराम से कुछ उसका इंटरफेस इस तरह का रहेगा, जो डायलर पैड का इंटरफेस है इस तरफ का है, ठीक है ना। तो अभी इसको इंस्टॉल करना है और यहाँ पे आप लोगों को मैं सारे स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि आप लोगों का इंस्टॉल करने के बाद क्या क्या सेटअप करना है। और आप लोगों को पता होगा इसमें देखिए कभी भी कुछ चीज़ें प्रोवाइड करती है, नया होती है तो बीटा टेस्टिंग में होती है तो काफ़ी सारे बग्स आते हैं, लेकिन अभी जब मैं वीडियो इसका बना रहा हूँ तो यहाँ पे काफ़ी सारे जो बीटा टेस्ट के जो बग थे ना वो कम्प्लीटली फिक्स कर दिया। तो आप लोगों को एक रिकमेंडेड करूँगा कि इसी डायलर की यूज़ करें। अदरवाइज आपके जो कम रेंज वाले फ़ोन यानी आपके जो 7-8 वर्जन वाले जो भी हैंडसेट होंगे उनके अंदर अगर कोई भी काम नहीं करते तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, उसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना के आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। एपीके मोड वगैरह होगा तो भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से यहाँ पे डायलर यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। ये अपना प्ले प्रोटेक्शन चेक कर रहा है, उसके बाद मैं यहाँ पे ओपन करूँगा, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, देखिए सेट दिस एप्स एज द डिफ़ॉल्ट फ़ोन ऐप्स, ठीक है ना। तो ये सेट करने के लिए बोल रहा है, आप लोगों को भी डायरेक्टली सेट करना है, ठीक है ना। सेट करते समय देखिए अभी यहाँ पे आपका 3 ऑप्शन दिखने को मिल रहा है। ये मेरा एक एपीके है, इसको छोड़ दीजिए। अगर आपके फ़ोन के अंदर भी ये चीज़ काम नहीं करेगा तो मैं आप लोगों को डेडिकेटेड इस तरह का एपीके भी प्रोवाइड करना सिखाऊंगा, तो इस तरह से एपीके प्रोवाइड कर दूंगा। उसके लिए अभी क्या है यहाँ पे देखिए ऑलरेडी आपका करंटली डिफ़ॉल्ट जो सेट है वो यहाँ पे गूगल डायलर है। देन आपने को क्या करना है, कलर ओएस पे सेट करना है, सेट एज ए डिफ़ॉल्ट कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे अलाउ करना है एंड अलाउ करना है। अब ये अलाउ करेंगे तो यहाँ पे देखिए कलर ओएस का जो स्टॉक डायलर है यहाँ पे आ चुका है। अब मैं 198 पे कॉल करता हूँ तो यहाँ पे कॉल लगाते हैं। कॉल लगाने के बाद इस तरह का आपको दिखने को मिल जाएगा। इस डायलर के अंदर आप लोगों को मैं यहाँ पे सुनाना चाहूँगा कॉल रिकॉर्डिंग करके कि ये अनाउंसमेंट करती है कि नहीं गूगल की मोहतरमा, ठीक है। चलिए आप सुन लीजिए। दबाओ, हिंदी के लिए 2 दबाएं, फॉर इंग्लिश प्रेस 3। कोई अनाउंसमेंट नहीं है गाइज। अब इस फ़ोन को मैं एंड कर देता हूँ, यहाँ पे कोई अनाउंसमेंट नहीं है। देखिए कॉल रिकॉर्डिंग की है उसका भी यहाँ पे पॉपअप आपको मिल गया, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे पॉपअप इस तरह से देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का कॉल रिकॉर्डिंग हुआ है। अब यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग सुनने के लिए जो भी आपने किया है इसको टैप करेंगे, देन नीचे देखिए आप लोगों का यहाँ पे प्ले होना, देखिए तो इस तरह का आपको दिखने को मिल जाएगा। फाइनली गाइज इसमें काफ़ी लोगों ने बताया कि यहाँ पे अनाउंसमेंट होती है, तो आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा। और आपको सेटिंग करने के लिए यहाँ पे 3 डॉट पे टैप करना है। 3 डॉट पे टैप करने के बाद आपको 3 यहाँ पे सेटिंग मिलेंगे। एडिट का ऑप्शन मिलेगा, स्कैन कार्ड का है, मैनेज कॉन्टैक्ट का है, यानी सेटिंग का है, ठीक है ना। सेटिंग में टैप करेंगे, यहाँ पे सेटिंग पे स्पीड डायल है एक, तो स्पीड डायल में आप अपने हिसाब से सेट करके रख सकते हैं। इसको मैं आपको रिकमेंडेड नहीं करूँगा, आप नंबर उस अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। अगर करना चाहे तो आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में, मैं एक डिरेक्टेड वीडियो बना के आपको प्रोवाइड कर दूँगा। यहाँ पे रहा कॉल रिकॉर्डिंग, जिसको टैप करेंगे
टैप करने के बाद हमको कुछ इस तरह का दिखने को मिलता है, नो कॉल रिकॉर्डिंग। देखिए आपने कुछ कॉल रिकॉर्डिंग नहीं किया है बता रहा है। सेटिंग टैप करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों का वर्जन भी देखने को मिल जाएगा MP3, और यहाँ पे क्लाउड स्कैन फॉर रिकॉर्डिंग भी है। तो यहाँ पे ये आप इनेबल करेंगे, ऑटोमेटिकली आपका बैकअप रिकॉर्ड जो होगा वो हाइपर टैप पे क्लाउड पे चला जाएगा। आपको यहाँ पे कभी भी आपका फ़ोन कुछ भी करेंगे बाद में आपको मिल जाएगा, मतलब डिलीट करेंगे तब भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको बैक करते हैं। इजीली आप इस तरह से यहाँ पे रिकॉर्ड कर पाएंगे और आप यूज़ कर पाएंगे। काफ़ी यूनिक डायलर है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में भी, लुक वाइज। और विदाउट अनाउंसमेंट कॉल रिकॉर्डिंग होती है, उससे ही आप ज़्यादातर इस तरह के, उसके लिए ही ज़्यादातर लोग यहाँ पे अपना जो स्टॉक डायलर होता है, कलर OS का हो या आप Xiaomi का हो या Redmi का हो या Realme का हो, तो सभी अलग अलग, या आपका ऑक्सीजन प्लस का हो तो उसका प्रिफेयर करते हैं लोग। तो यहाँ पे आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ भी इसमें भी आपका कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, इसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो बना के आपको प्रोवाइड करूँगा कि कैसे होता है, ठीक है। थैंक यू सो मच गाइस। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।